वेलकम टू डिवाइन केयर। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपकी क्वेरीज को आंसर करूंगी। उससे पहले मैं आपके साथ कुछ बात करना चाहूँगी कि रेकी के हिसाब से हमें अपनी लाइफ में कुछ आदतों को फॉलो करना चाहिए। उसमें से एक है कि मैं कभी चिंता नहीं करूँगी, आई विल नॉट वरी। क्या ये पॉसिबल है? आप लोग अपने हिसाब से मुझे बताइए, मैं इस बात का जवाब वीडियो के लास्ट में दूंगी। हम शुरू करते हैं तब तक अपनी क्वेरीज का सिलसिला। चलते हैं अपनी पहली क्वेरी की तरफ, जो कि आई है मुस्कान जी की तरफ से। वो मायोपिया वाली वीडियो पर पूछ रही हैं कि बच्चों को मेथी दाना लगाने से पहले पॉइंट को स्टिमुलेट करना है, प्लीज़ एक्सप्लेन। मुस्कान, चाहे हम वो ट्रीटमेंट बच्चों को लगा रहे हैं या हम बड़ों को लगा रहे हैं, चाहे हम मैग्नेट से लगा रहे हैं और चाहे हम मेथी दाने से लगा रहे हैं, पॉइंट को स्टिमुलेट करने का मतलब है उसको एक्टिवेट करना। ऐसा नहीं है कि हम उसको स्टिमुलेट नहीं करेंगे तो वो वर्क नहीं करेगा। लेकिन जब हम वार्म अप करके एक्सरसाइज करते हैं तो जो हम एक्सरसाइज करते हैं उसके हमें बेटर रिजल्ट मिलते हैं और हमारे लिए वो कंफर्टेबल भी रहती है, बजाय इसके कि हम एकदम जाएं सीधे और एक हैवी वर्कआउट शुरू कर दें। उसी हिसाब से हमें पहले पॉइंट को हमेशा स्टिमुलेट करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेरी आई है मानसी जी की तरफ से। ये माइग्रेन पेन के बारे में बता रही हैं कि जो हमने ट्रीटमेंट बताया था वो बता रही हैं कि बहुत इफ़ेक्टिव हैं ये पॉइंट्स और उनको अच्छा रिलीफ भी मिल रहा है, कि खाना खाने से जो गैस हो जाती है उस तरह के पेन में उनको रिलीफ मिल रहा है। लेकिन वो कह रही हैं कि जब वो कभी झटके से उठती हैं तो उनके सर में बहुत दर्द हो जाता है और इन पॉइंट से उनको रिलीफ नहीं मिल रहा है। तो मानसी, यहाँ एक चीज़ हमारी समझने वाली है कि अगर हमारे किसी पोस्चर से हमें प्रॉब्लम हो रही है, सपोज़ झटके से उठने पे हो रही है और आप उसको समझ पा रही हैं, तो डेफिनेटली आपको अपने पोस्चर पे वर्क करना चाहिए। हर चीज़ हम एक्यूप्रेशर की हेल्प से नहीं हैंडल कर पाएंगे, ये तो डियर आपको अपने पोस्चर पे वर्क करना होगा, राइट? तो डेफिनेटली आपको एक बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेरी की तरफ, जो कि आई है राजेश्वरी जी की तरफ से। उन्होंने PCOS के लिए जो हमने वीडियो बनाई थी उस पर ये पूछा है कि शैल आई अप्लाई मूंग सीड टू बोथ हैंड्स एंड हाउ मैनी डेज आई विल अप्लाई, हाउ मच टाइम ऑफ आई हैव टू अप्लाई, प्लीज़ सजेस्ट मी। राजेश्वरी, आपने वीडियोस आराम से और पूरी डिटेल नहीं देखी है, नहीं तो आपको आपकी सभी क्वेरीज़ का आंसर मिल जाता। लेकिन मैं यहाँ ये बताना चाहूँगी कि आपको दोनों हाथों में लगाने हैं ये मूंग दाल। दूसरी चीज़ कि रात को लगाकर सोएं और सुबह हटा दें 8 से 10 घंटा। मोस्ट ऑफ द ट्रीटमेंट्स हमें ऐसे ही लगाने होते हैं। जो हम जिस प्रॉब्लम के लिए उस ट्रीटमेंट को लगा रहे हैं, जब तक हमारी वो प्रॉब्लम नहीं रेक्टिफाई होगी, हमें ट्रीटमेंट तब तक लगाना है, राइट? अब लेंगे अपनी नेक्स्ट क्वेरी, जो कि आई है नईम जी की तरफ से। हमने एक स्नीजिंग की वीडियो बनाई थी, जिन लोगों को बहुत सारी छींकें आती हैं उसके ऊपर एक वीडियो बनाई थी, वहाँ इनकी ये क्वेरी है। वो कह रहे हैं कि वेरी यूज़फुल वीडियो, पर मेरी प्रॉब्लम कुछ अलग है कि मैं चाहता हूँ कि मेरी नाक से पानी निकले और मुझे छींक नहीं आती, जिससे ब्लॉक रहती है। मतलब मैं समझ गई, वो ये कहना चाह रहे हैं कि उनकी नोज़ ब्लॉक रहती है, वो क्या करें। तो नईम, आपको भी यही ट्रीटमेंट लगाना है नोज़ ब्लॉक के लिए। बहुत अच्छे रिज़ल्ट हैं कि जब हम इस पॉइंट को लगाकर, मेथी पट्टी को लगाकर सो जाएंगे तो हमारी नोज़ खुल जाती है जो ब्लॉक हो गई है। इसके अलावा आप ब्लॉक नोज़ को खोलने के लिए एक बहुत सिंपल सी होम रेमेडी है कि आप तवे पर अजवाइन को थोड़ा रोस्ट कर लीजिए। जब उसका अच्छा सा अरोमा आने लगे, खुशबू आने लगे, तो एक रुमाल या कोई कॉटन कपड़े में आप उसको ट्रांसफ़र कर लीजिए और उसके ऊपर रबर बैंड चढ़ा लीजिए। अब ये जो आपके पास एक पोटली टाइप की चीज़ आ गई है, इसको आप जब इन्हेल करेंगे, रेगुलर 5-7 मिनट आप इसको इन्हेल करते रहिए, आपकी जो ब्लॉक्ड नोज़ है धीरे धीरे वो खुल जाएगी। और आप जब रात को सो रहे हैं तो अपने पिलो के पास रख लीजिए, जिससे क्या होगा कि वो अरोमा आपको आती रहेगी और सारी रात आप चैन से सो पाएंगे। चलते हैं अपनी नेक्स्ट क्वेरी की तरफ, जो कि आई है अमोल चौहान की तरफ से। ये पूछ रहे हैं कि मेथी को हम क्यों यूज़ करते हैं ट्रीटमेंट के लिए। तो अमोल, यहाँ आपको मैं ये समझाना चाहूँगी कि हम जो भी सीड्स यूज़ करते हैं
उनसे हमें एनर्जी मिलती है, क्योंकि हर सीड के अंदर एनर्जी होती है। एक सीड को जब आप मिट्टी में बो देते हैं तो उससे एक प्लांट बनता है। तो देखिए उसमें कितनी एनर्जी है कि एक सीड की एनर्जी से एक प्लांट ग्रो होता है और कई बार पूरा एक ट्री भी ग्रो होता है। तो ये जो एनर्जी है ये हमें ट्रांसफ़र होती है जहाँ हमारी बॉडी में कोई इम्बैलेंस आ रहा होता है, मतलब हम जिस प्रॉब्लम के लिए उस मेथी को यूज़ कर रहे हैं। ऑल्दो हम और सीड्स भी यूज़ करते हैं, वो एक लोकेशन के हिसाब से। सपोज़ हमें किडनी को ट्रीटमेंट देना है और यहाँ पर हमें कोई पॉइंट लगाना है बड़े एरिया पे, तो हम राजमा यूज़ करेंगे। हमें कमर के दर्द के लिए ट्रीटमेंट करना है और यहाँ पूरे चैनल पे लगाना है, तो वहाँ पर हम मटरा या सोयाबीन यूज़ करेंगे। मेथी दाना की एक और बेनिफिट ये है कि जो इसका सरफेस है वो थोड़ा हार्ड होता है, रफ़ होता है, राइट। तो वो एक अच्छा स्टिमुलेशन देता है और साथ में मेथी दाना जो है वो इजीली अवेलेबल भी है, राइट। इसलिए हम मेथी को यूज़ करते हैं। लेते हैं अपनी नेक्स्ट क्वेरी जो कि आई है ज़िंदगी थिंक पॉजिटिव, ये उनकी आईडी का नाम है। वो पूछ रहे हैं कि जो कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम मेडिसिन की वजह से होती है उसके बारे में बताएं। तो देखिए जो प्रॉब्लम कॉन्स्टिपेशन की, चाहे वो हमें हैबिचुअल हो रही है, उसके लिए मैंने बहुत डिस्कस किया हुआ है आपके साथ कि हमें अपने फूड आइटम्स क्या रखने चाहिए, कैसी हमारी डाइट हो, कैसा हमारा लाइफस्टाइल हो, और बहुत सिंपल से ट्रीटमेंट बताए हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आपको किसी मेडिसिन की वजह से है कॉन्स्टिपेशन, तो आप उन्हीं ट्रीटमेंट्स को अपने लिए यूज़ कर सकते हैं। ऑल्दो ये जो सारा इफ़ेक्ट है ये जब भी आपका ठीक होगा जब आपकी मेडिसिन बंद हो जाएंगी। लेकिन कोई नहीं, आपका मेडिकेशन चल रहा है, आप उन्हें खाइए दवाइयों को, लेकिन साथ में आप इन ट्रीटमेंट को यूज़ कर सकते हैं। एक बहुत सिंपल ट्रीटमेंट मैं आपको अभी बताना चाहूँगी कि ये जो दोनों हमारी स्मॉल फिंगर्स हैं दोनों हाथों की, इनका जो टॉप जॉइंट है उस पर आप रेड कलर का स्केच पेन लेकर ऊपर वाले जॉइंट को इस तरह से सर्कल कर दीजिए। लेफ्ट हैंड में ये हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन है और राइट हैंड में जो ये अपर जॉइंट है ये हमारी लार्ज इंटेस्टाइन है। राइट हैंड में जो है ये हमारी लार्ज इंटेस्टाइन है। आप हर रोज़ इस पर लाल रंग लगाकर सोइए, जो आपको कॉन्स्टिपेशन है मेडिसिन की वजह से आपको अच्छा रिलीफ मिलेगा। और साथ में आप फाइब्रस डाइट लीजिए, थोड़ा अपना एक्टिविटी लेवल बढ़ाइए। कोई चिंता की बात नहीं है, ये सारे पॉइंट्स तभी भी वर्क करेंगे जब कॉन्स्टिपेशन आपको किसी मेडिसिन की वजह से हुआ है, राइट। चलते हैं अपनी नेक्स्ट क्वेरी की तरफ जो कि आई है किरण जी की तरफ से। ये हाई ब्लड प्रेशर वाली वीडियो पर पूछ रही हैं कि क्या ये चीज़ें हम प्रेग्नेंट लेडी पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो किरण जी, मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए, आप उस वीडियो को चेक कीजिए। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे रही हूँ, क्योंकि ये सब रेमेडीज़ प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए सेफ़ नहीं है। वहाँ स्पेशली उन्हीं लोगों के लिए मैंने ट्रीटमेंट बताए हैं, आप प्लीज़ वो वीडियो चेक कीजिए। बढ़ते हैं अपनी लास्ट क्वेरी की तरफ जो कि आई है मूवी ट्रेलर्स की तरफ से। ये उनकी आईडी का नाम लग रहा है मुझे। गैस्ट्रिक प्रॉब्लम के लिए जो हमने एक मसाज बताई थी 2 मिनट, उस पर वो पूछ रहे हैं कि अगर ब्योल मैग्नेट हो तो उसकी कौन सी साइड फिंगर की तरफ रखना है, येलो या वाइट। आपको वाइट कलर स्किन पे टच कराना है मैग्नेट का, राइट। आज की वीडियो में हमने डिटेल डिस्कस की क्वेरीज़, उनको आंसर किया। आई थिंक इसके साथ बहुत सारी लोगों की क्वेरीज़ के भी आंसर उन्हें मिल गए होंगे। वीडियो के शुरू में मैंने आपसे एक हैबिट की बात की थी, रेकी प्रिंसिपल की बात की थी कि आई विल नॉट वरी, मैं चिंता नहीं करूँगा या करूँगी। कैसे पॉसिबल है हमारे सिनेरियो में कि हम चिंता ना करें। जब मैं आपसे बात कर रही हूँ कि मैं चिंता नहीं करूँगी या करूँगा, तो उसका मतलब क्या है। यहाँ मैं आपके साथ एक बहुत छोटी सी स्टोरी शेयर करना चाहूँगी कि एक सेठ जी थे, पूरी ज़िंदगी उन्होंने बहुत पैसा कमाया, 4 बेटे थे उनके। उन बेटों ने सेठ जी के बिज़नेस को और आगे बढ़ाया। जब सेठ जी की
बहुत एज हो गई, मतलब कि अब वो घर ही पर रहने लगे, अपने काम पर नहीं जा पा रहे थे। तो उनका जो एक मुनीम था वो उनके साथ सारा दिन रहता था और उनकी सेवा किया करता था। मुनीम जी एक दिन बोले कि सेठ जी, आपने इतना धन कमाया, आपके बच्चे सब कुछ कर रहे हैं, तो फिर भी आप हर समय एक चिंता में रहते हैं। आप किस बात की चिंता करते हैं? आपके पास इतना है कि आपकी 20 पुश्तें बैठकर खाएंगी। तो पता है सेठ जी ने उन्हें क्या जवाब दिया? सेठ जी ने कहा, बेवकूफ़, मैं 21वीं पुश्त के बारे में सोच रहा हूँ। देखा, दिस इज़ कॉल्ड चिंता। हम इसके बारे में वरी कर रहे हैं जो चीज़ हमारे हाथ में है ही नहीं, और हम इसमें मतलब एक ये व्यर्थ की चिंता है, राइट, कि हम 20 पुश्त खाएंगे तो हम अब 21वीं के बारे में सोच रहे हैं। तो जब मैं आपसे कह रही हूँ कि हम चिंता नहीं करेंगे, हम अपने प्रेजेंट सिनेरियो में आते हैं अब इस बात से कि सपोज़ हमारा बच्चा किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहा है और हम हर समय चिंता ये कर रहे हैं कि तेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो, तू इसको क्वालिफाई नहीं कर पाया तो, बजाय इसके हमें चिंतन करना है। चिंतन मतलब कि हम और बेटर कैसे करें कि इसका सिलेक्शन या ये इस कंपटीशन को क्वालिफाई कर जाए। तो मैं जब आज आपसे बात कर रही थी कि हमें चिंता नहीं करनी है, तो हमें व्यर्थ की चिंता नहीं करनी है, हमें वरी नहीं करनी है, लेकिन हमें थॉटफुल होना है, क्योंकि वरी जो होती है वो वेस्ट होती है, और जब हम थॉटफुल होते हैं तो हम एक सल्यूशन पे वर्क कर रहे होते हैं, राइट। मतलब वरी प्रॉब्लम क्रिएट करती है और थॉटफुलनेस हर चीज़ का एक सल्यूशन हमारे सामने लाती है। आज मैं आपसे इसी के बारे में बात करना चाह रही थी। अब से आपको किसी भी बात की चिंता हो, वरी हो, तो आप हमेशा अपने को थॉटफुल बनाइए। आप प्रॉब्लम पे वर्क ना कीजिए, आप सॉल्यूशन पे वर्क कीजिए। देखिए आपके कितने सारे स्ट्रेस चुटकी बजाते ही दूर हो जाएंगे। अगर आपको मेरी बात अच्छी लगी है तो प्लीज़ आप मुझे बताइए कि आप क्या करते हैं जब आपको वरी होती है। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।